जो लोग ये समझते हैं कि लड़कियां पढ़ नहीं सकती या फिर वो सिर्फ खाने पकाने तक ही महदूद हैं, वो घर की दहलीज तक ही महदूद हैं और वो सिर्फ यही काम अच्छा कर सकती हैं, झाड़ू पोछा बर्तन और रहती हैं। अगर लड़की पढ़ी लिखी होगी तो वो अपने बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा कर सकती है। नमस्कार, हौसलों की उड़ान के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं अर्चना शर्मा द्विवेदी और आज के इस अंक में हम आपको मिलवाने जा रहे हैं दिल्ली के सीलमपुर इलाके की ऐसी लड़कियों से जिन्होंने अपने संघर्ष को दी है एक नई पहचान। इन लड़कियों ने सामाजिक बुराई को समाज के सामने रखने का एक अलग ही तरीका ढूंढ निकाला है। ये लड़कियां अपनी ही जिंदगी की कहानियों पर खुद ही फिल्म बनाती हैं और पटकथा से लेकर फिल्म निर्माण तक का सारा काम ये खुद ही करती हैं। आइए मिलते हैं बदलाव की इस नई लहर से। मेरा नाम हिना हाशमी है और मैं इस स्लम एरिया से बिलोंग करती हूँ, जिस हमारे एरिया का नाम है स्लमपुर। और मैं एक मुस्लिम घर से बिलोंग करती हूँ, जहाँ पर ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस हैं या हमारे ऊपर से हैं या हमारे इस्लाम धर्म में ऐसा कुछ है, मगर जो यहाँ के कुछ लोग ऐसे हैं जो एजुकेटेड हैं, कह सकते हैं, जिन्हें ना ही इल्म की ज़्यादा नॉलेज है और ना ही दुनिया की ज़्यादा उनको तालीम हासिल है, तो वो लोग ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं उन लड़कियों के ऊपर जो पढ़ने जा रही हैं, बाहर जा रही हैं, ट्यूशन्स जाती हैं, या फिर बहुत ज़्यादा यहाँ रेयर केसेस होते हैं जो लड़कियाँ कॉलेजेस में एडमिशन लेती हैं, वो भी प्राइवेट, उसमें भी प्रॉब्लम्स उनके सामने आती हैं, दिक्कत कि वो कॉलेज जा रही हैं। यूनिवर्सिटी आई थिंक बहुत कम लड़कियाँ होंगी इस एरिया की जो यूनिवर्सिटी जाती होंगी पढ़ने। तो यही सारी दिक्कतें हैं और कहीं ना कहीं हर लड़की के एजुकेशन पर यहाँ पर फ़र्क पड़ता है कि वो उतना नहीं पढ़ पाती जितना उसके दिल में तमन्ना होती है या फिर कुछ करने की उसमें एक चाहत होती है, और इसी वजह से उसकी एजुकेशन रह जाती है, ये यूँ कहते हैं कि उसकी ख़त्म हो जाती है एकदम पढ़ाई, और वो फिर घर के ही झाड़ू बर्तन और खाने पकाने में ही लग जाती है। मेरी बचपन से तमन्ना थी कि मैं आईएएस ऑफिसर बनूं, बट वही कह लें कि हमारा यहाँ का माहौल और यहाँ का एटमॉस्फेयर ऐसा रहा कि हमेशा एजुकेशन वो नहीं मिल पाई मुझे जो मिलनी चाहिए थी। बाद में मुझे जाकर पता लगा कि आईएएस ऑफिसर बनने के लिए तो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती। कभी किसी ने नहीं कहा कि हाँ तुम कर सकती हो, यू कैन डू इट। हमेशा सबने पीछे से कह सकते हैं कि आप खींचा पकड़ कर के नहीं तुम नहीं कर सकती। कई लोगों ने एडवाइस दिया कि तो बहुत टफ होता है आईएएस बनना और इसमें बहुत सारी नॉलेज की ज़रूरत होती है, माहौल बहुत चाहिए, रूम चाहिए अलग पढ़ने के लिए, और जो कि मतलब मुहैया नहीं था। तो इस वजह से वो सोच आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती चली गई और पढ़ाई भी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाई। तो इसी वजह से मैं आईएएस भी नहीं बन पाई। और कुछ माहौल को भी कह सकते हैं कि हमारा एरिया इस तरह का नहीं है कि कोई हमें इनकरेज करे कि हाँ आप ये कर सकते हो।
मीडिया एक ऐसा वे है जहां हम अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं, कम वक्त में ज़्यादा लोग हमें सुन पाएंगे। तो उस वक्त मुझे लगा कि मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए जहां मेरी आइडेंटिटी क्रिएट हो। तब मेरे दिमाग में आया कि मुझे मीडिया में जाना चाहिए। और फिर आरजे बनना मुझे बहुत अच्छा लगता है, रेडियो सुनना बहुत अच्छा लगता है, उस पर वो किस तरह से बातचीत करते हैं, तो ये सब चीज़ें मुझे काफ़ी पसंद थी। फिल्म हमने ये बनाई थी कि बुर्खा पहनने पर काफ़ी मतलब वो होता है कि लड़कियां हैं बुर्खा पहन रही हैं, ये तो मॉडर्न है, मतलब थोड़ा अनपढ़ टाइप का समझते हैं बुर्खा पहनने वाले लोगों को हमारे एरिया में भी। पर मैंने बनाई थी कि बुर्खा पहनना तो एक कल्चर है, जैसे प्रधानमंत्री हमारे देश के मनमोहन सिंह वो भी पगड़ी पहनते हैं, उनका वो कल्चर है। मदर टेरेसा ने वो बुर्खा टाइप का पहना था, तो वो उनका कल्चर था। तो बुर्खा पहनना एक कल्चर है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है या किसी को हम अनपढ़ समझें, गंवार समझें, ऐसा कुछ नहीं। तो इसी थीम पे हमने एक स्टोरी बनाई थी, हम किसी से कम नहीं, इन लड़कियों को लेकर ही बनाई थी, हमारे एरिया से, हमारी लाइफ से रिलेटिव, मेरी फैमिली से रिलेटिव कुछ इस टाइप की स्टोरी बनाई थी। मेरे नाम असीम आशा उस्मान है और जहाँ तक नाम का सवाल उठता है असीम आशा, तो आशा मेरी मदर का नाम है, मिसेस आशा रानी मैसी, और क्योंकि वो एक माँ है मेरी, एक उससे भी पहले एक औरत है, तो मैं अपने नाम के आगे उनका नाम, अपनी आइडेंटिटी मैं उनसे ही रिवील करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने उनका नाम अपने साथ अटैच किया। और मुझे बहुत फ़ख्र होता है, बहुत प्राउड होता है जब मेरी माँ का नाम मेरे साथ जुड़ता है और उसी के बाद मेरे पिताजी का नाम आता है। तो सबसे पहले एक औरत होने के नाते उनको एक मैं अपनी डेडिकेशन देता हूँ उनके नाम को अटैच करके अपने साथ। जहाँ तक सवाल मेरे यहाँ पर काम करने का है, तो पिछले 4 सालों से मैं यहाँ पर अपना काम कर रहा हूँ। पिछले 4 सालों से यहाँ इथनोग्राफिक एक्शन रिसर्चर का काम मेरा था और इस रिसर्च के काम के अंदर मुझे जगह जगह बहुत तरह की लेडीज़ से मिलने का मौका मिला। बेस्ड जो हमारा वर्क था वो जेंडर इशू पर था, तो किस तरह से यहाँ की महिलाएं जो एक छोटे से दिल्ली में स्लम्स हैं, दिल्ली में भी झुग्गी झोपड़ियाँ हैं और जनता कॉलोनी जैसी जगहें हैं जो कि एशिया की बहुत गरीब कॉलोनी मानी जाती हैं, तो ऐसी कॉलोनियों की महिलाओं के अंदर जो छिपी हुई प्रतिभा है उसको बाहर लाना और उनकी समस्याओं को सुलझाना और उनको ऐसे माध्यम में ट्रेन करना कि जो अब तक कभी किसी ने ट्रेन नहीं किया, उनसे फिल्म्स बनवाई और उनका एक ग्रुप बनाया फ्लाइंग बर्ड्स। फ्लाइंग बर्ड्स अपने आप में एक बहुत सुंदर एक ग्रुप बनकर आया महिलाओं का, जो कि उम्र की महिलाएं भी, लड़कियां भी उसमें थीं, बड़ी उम्र की महिलाएं भी थीं, शादीशुदा भी थी, स्कूल जाने वाली भी थी, हर तरह की महिला उसके अंदर पार्टिसिपेट कर रही थी फ्लाइंग बर्ड्स में, जिसके अंदर महिलाएं अपनी फिल्म बनाती हैं, तमाम अपने सामाजिक मुद्दों पर आधारित वो फिल्में बनाती हैं। कुछ फिल्में हमारी डोमेस्टिक वायलेंस पर डिपेंड करती हैं, उस पर आधारित हैं, क्योंकि डोमेस्टिक वायलेंस इस जगह जहां हम बैठे हैं, जाफराबाद जिसे कहते हैं, जो यमुना पार इलाके में स्थित है, यहाँ पर महिलाओं के साथ में डोमेस्टिक वायलेंस या घरेलू हिंसा बहुत अधिक मात्रा में होती है। महिलाओं छेड़छाड़, अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि एक महिला के मुंह पर कई निशान डाल दिए गए और क्योंकि वो यहाँ से बस से गुजर रही थी। तो इस तरह की ये आम घटनाएं इस जगह पर होती रहती हैं। तो लड़कियां इन सब चीज़ों को लेकर बहुत परेशान थी, ग्रुप में बैठकर उन पर गंदे गंदे कमेंट्स की बौछार होती है, तो उस बौछार की वजह से वो ज़्यादातर अपना घर से स्कूल जाना या किसी और काम को करना बंद कर देती हैं। उनके माँ बाप जो हैं उनकी पढ़ाई छुड़वा देते हैं और वो अपनी ज़िंदगी केवल चूल्हे के अंदर ही कर देती हैं। तो फ्लाइंग बर्ड्स एक ऐसा ग्रुप था जो कि उनको चूल्हे चक्की से उठाकर फिल्म बनाने तक को प्रेरित करता है और अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए भी प्रेरित करता है। यहाँ का माहौल लड़कियों को बाहर ज़्यादा आज़ादी देने का नहीं, तो उनके दिमाग में बहुत सारे सपने थे,
मेरी एक स्टूडेंट नाजरीन है, उसका सपना इंडियन आइडल बनने का था। वो बम्बई जाना चाहती थी और वो उस प्रोग्राम में गई भी जहाँ पर उसको अनु मलिक, सोनू निगम जैसे बड़े सितारे मिले, लेकिन उसका जब प्रोग्राम में सिलेक्शन हो गया तो उसे मुंबई जाने की इजाज़त नहीं मिली। तो ये तो एक कहानी थी। इस तरह की कई कहानियाँ मेरी स्टूडेंट्स जो हैं उनके दिमाग में चलती रहीं और उनको बाहर आने का मौका नहीं मिला। कुछ की शादी कर दी गई, कुछ को जो है घर में बैठा दिया गया, लेकिन उसमें से भी कुछ ऐसी लड़कियां हैं जो फिल्में बना रही हैं। जो लोग ये समझते हैं कि लड़कियां पढ़ नहीं सकती या फिर वो सिर्फ खाने पकाने तक ही महदूद हैं, वो घर की दहलीज तक ही महदूद हैं और वो सिर्फ यही काम अच्छा कर सकती हैं, झाड़ू पोछा बर्तन और कपड़े वगैरह। मैं उन लोगों से यही कहना चाहूँगी कि ऐसा कुछ नहीं है, कि लड़कियों को भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि कहा गया है, एक काफ़ी बड़े इंसान कह के गए हैं कि एक लड़की अगर पढ़ती है तो उसके 7 ख़ानदान 7 पुश्ते अच्छी हो जाती हैं। अगर लड़की पढ़ी लिखी होगी तो वो अपने बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा कर सकती है। हौसलों की उड़ान में हर बार हमारी कोशिश होती है कि हम आपको ऐसी हस्तियों से मिलवाएं कि जिनकी ज़िंदगी में नामुमकिन शब्द के लिए कोई जगह नहीं होती। हमें उम्मीद है कि इस बार हौसलों का ये अंक आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो इसी उम्मीद के साथ कि अगले अंक फिर होगी मुलाकात एक नई प्रतिभा के साथ, हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।